एक बार एक घना जंगल था जहाँ पेड़ों की हरियाली और जानवरों की मस्ती थी। एक दिन अचानक जंगल में भयानक आग लग गई। हर जानवर भाग रहा था, हाथी, शेर, हिरन, सब। उसी समय एक छोटी सी चिड़िया जिसका नाम था चिक्की, वो पास के तालाब से अपनी छोटी सी चोंच में पानी भरकर आग पर डालने लगी। शेर ने हंसते हुए कहा, तू अकेली ये आग बुझाएगी, क्या फर्क पड़ेगा? चिक्की मुस्कुराई और बोली, शायद ये आग न बुझे, पर जब इतिहास लिखा जाएगा तो मेरा नाम उन लोगों में होगा जिन्होंने जंगल को बचाने की कोशिश की थी। ये सुनकर सब जानवर चुप हो गए। फिर एक एक करके सबने मिलकर आग बुझानी शुरू की। और हाँ, आग बुझ गई क्योंकि एक चिड़िया ने हिम्मत दिखाई थी। सीख, चाहे आप कितने भी छोटे क्यों ना हो, आपका एक सही कदम पूरी दुनिया को बदल सकता है। Thank you for watching videos.